तब ड्राइवर साहब, आप गाड़ी कब से चलाते हो? मालिक है। अच्छा, आप मालिक हो? देखने से तो नहीं लगता है कि मालिक हो। कब से गाड़ी चलाते हैं? 1993 से। 93 से। पहले आपके पास कौन ट्रैक्टर था? हम देख रहे हैं कि आप स्वराज के फैन बने हुए हैं। आप लगातार स्वराज चलाते हैं, आपका स्वराज कलर का टाली भी है। हाँ, देखते हैं सजाया मैट वेट पूरा आपका ट्रैक्टर में मेंटेन में है। पहले लिए तो स्वराज 724। हाँ हाँ। और उसके बाद ये लिए है। वो कौन मॉडल था? वो था 1985 मॉडल था जी। आप स्वराज से संतुष्ट थे क्या? हाँ हाँ। उसके बाद से देखिए दर्शकों, ये 735 XT लिए हुए हैं। ये टाली में चलाते हैं और माटी ओटी निकालते हैं। वहाँ पे देखिए लोडिंग हो रहा है, वो टाली फंस चुकी है। जूम करके देखिए। ये स्वराज वाले को देखते हैं।